नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन होम टिप्स में। दोस्तों, आज की जो वीडियो होने वाली है वो बेहद ही स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने गले के कैसे ख्याल रख सकते हैं। अगर आपके गले में खांसी हो गई है, गले में इन्फेक्शन हो गया है या फिर थ्रोट इन्फेक्शन हो गया है और आपके गले में खिंच सी रहती है, हर समय आपका गला साफ़ नहीं हो पा रहा है, आपको जब आप थूक सटक रहे हैं तब भी आपके गले में एक अजीब सा दर्द हो रहा है और आप बेचैन हो गए हैं, तो ये रेमेडी आपके लिए बेहद ही खास होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जब भी अगर मौसम बदलता है और मौसम चेंज होते ही थोड़ी सी सर्दियाँ आती हैं और आपके गले में इन्फेक्शन हो जाता है, तब आप डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर आपको हैवी एंटीबायोटिक्स देता है जो आपको लेनी पड़ती हैं और उनका असर भी आपकी बॉडी पे होता है। लेकिन वो अपना साइड इफ़ेक्ट ज़रूर आपकी बॉडी पर कुछ ना कुछ छोड़ जाते हैं, जिससे आपको बाद में परेशानी है। तो मैं आपको एक ऐसा 100% नेचुरल तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे आपकी ये सारी समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी और आपका गला एकदम साफ़ हो जाएगा और आप देखेंगे कि आपके गले में किसी तरह की कोई समस्या नहीं रहेगी और आपकी खांसी से भी छुटकारा मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको सबसे पहले करना क्या है। आपको लेनी है दोस्तों सबसे पहले हल्दी। जी हाँ दोस्तों, आपको हल्दी लेनी है 1 चम्मच और उसको 1 गिलास पानी में उबलने के लिए गैस पर रख देना है और आपको उस पानी को अच्छे से खौलाना है जब तक वो बिल्कुल अच्छे से पानी खोल जाए, उबल जाए और वो आधा गिलास रह जाए, तब आप उस पानी को बंद कर दें और उस पानी को आप एक छलनी की मदद से छान लें अच्छे से। इसके बाद दोस्तों आपको नींबू लेना है और उस नींबू में से 10 बूंद नींबू की उस पानी के अंदर मिला लेनी है अच्छे से। घूंट करके सिप सिप करके आपको पीना है। आपको वो पानी ऐसा नहीं है कि एक बार में पी लेना, आप जितनी देर में आप उस पानी को पिएंगे उतना ही वो आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। जी हाँ दोस्तों, घूंट घूंट करने से फ़ायदा क्या होगा, इससे आपका जो मुँह का सलाइवा है वो उसके साथ मिक्स होकर जाएगा और आपको बहुत ही अच्छे से फ़ायदा पहुंचाएगा और आपके गले में जितने भी जकड़न हो गई थी, गले में इन्फेक्शन हो गया था या आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही थी, आपको बोलने में परेशानी हो रही थी, ये सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी और आपका गला एकदम पहले की तरह तरोताज़ा हो जाएगा और आपकी सारी समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी। तो मैं चाहता हूं कि आप इस नेचुरल वे को अपनाएं और अपने गले को साफ़ सुथरा और अच्छा बनाएं और अपनी खांसी की बीमारी से छुटकारा पाएं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को कीजिए लाइक और हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।